Charles Lamb has described in the essay A Bachelor's Complaint about the behavior of married people. The main complaint that Lamb is making throughout the essay is that the married people's attitude is not good towards bachelors and how these married people demonstrate their status. Further, Lamb writes in the essay that the subject of children, Lamb brings up here the subject of children, that how these married people show themselves with a special attitude when they are having children. He writes, "But what I have spoken of hitherto is nothing to the airs which these creatures give themselves when they come, as they generally do, to have children. These creatures, here we can see use of language. These creatures word is used for married people. Lamb says that what I have spoken of hitherto is nothing to theirs. कि अब तक मैंने जो बात की है married people के बारे में, उसमें मैंने उस हाव भाव के बारे में तो बात ही नहीं की, which these creatures, which married people give themselves when they come, जब वो आते हैं, as they generally do, जैसे कि साधारणतः वो करते हैं, to have children, यानी जब वो अपने बच्चों के साथ होते हैं, तब वो किस तरह का हाव भाव, किस तरह की airs शो करते हैं, उसके बारे में मैंने अभी तक नहीं बताया. When I consider how little of a rarity children are, that every street and blind alley swarms with them, that the poorest people commonly have them in most abundance, that there are a few marriages that are not blessed with at least one of these bargains, how often they turn out ill and defeat the fond hopes of their parents, taking to vicious courses which end in poverty, disgrace, the gallows, etc. I cannot for my life tell what cause for pride there can possibly be in having them. Lamb says, कि जब मैं ये consider करता हूँ, ये सोचता हूँ कि कितने rare हैं बच्चे, means there are no rarity of children, they are in abundance, कि बहुत हैं बच्चे, वो कोई rare thing नहीं है, कि हर street और blind alley जो है वो उनसे भरी हुई है, और even जो poor people है, they have them in most abundance. That there are few marriages, कि बहुत कम शादियाँ ऐसी होती है जो इस तरह के bargain से blessed नहीं होती, यानी जिनके बच्चे नहीं होते. How often they turn out ill, ये बच्चे कितने जल्दी बुरी रास्ते को अपना लेते हैं. And defeat the fond hopes of their parents, और अपने माता पिता की आशाओं को defeat कर देते हैं. Taking to vicious courses, गलत रास्ते पे चले जाते हैं, ऐसे रास्ते जो कि पावर्टी, डिसग्रेस और गैलोज यानी फांसी तक उन्हें ले जाते हैं. That's why Lamb says, I cannot for my life tell what cause for pride there can possibly be in having them. यानी बच्चे जब इस तरह के होते हैं तो उनके होने में क्या गर्व वाली बात है. If they were young phonics, indeed, that were born out one in a year. अगर वो phonics की तरह होते, जो कि साल में केवल एक ही जन्म लेता है, there might be a pretext. But when they are so common, तो उसमें कोई गर्व वाली बात हो सकती थी. But when they are so common, then why these people show any pride in having them? Phonics is an Arabian bird. और इसके बारे में ये कहा जाता है कि जब एक बर्ड जो है वो ख़त्म हो जाता है तो उसकी राख से ही एक नया बर्ड क्रिएट होता है. तो इन अ वन टाइम देयर विल बी वन फोनिक्स. तो अगर बच्चे फोनिक्स की तरह रेयर होते तो उनके होने में कोई प्राइड वाली बात थी. बट व्हेन दे आर सो कॉमन देन देयर इज़ नो रीज़न ऑफ
pride in having them. I do not advert to the insolent parrot which they assume with their husband on these occasions. और यहाँ ये कह रहे हैं कि मैं उस इंसोलेंट मैरिट का उल्लेख नहीं करना चाहता जब ये अपने हस्बैंड्स के साथ इन ओकेजन्स यानी अपने बच्चों के साथ होने पर अपने हस्बैंड के साथ जो ये दिखाती हैं हाव भाव जो बिहेवियर लेट देम लुक टू दैट ये चीज़ उन्हें उनके हस्बैंड को खुद को देखने दो बट वाई वी हु आर नॉट देयर नेचुरल बोर्न सब्जेक्ट्स कि हम लोग क्यों जो कि उनके नेचुरल बोर्न सब्जेक्ट्स नहीं है हस्बैंड्स मे बी देयर नेचुरल बोर्न सब्जेक्ट्स बट वी बैचलर पीपल आर नॉट देयर नेचुरल बोर्न सब्जेक्ट्स वाई वी शुड बी एक्सपेक्टेड हमसे ये एक्सपेक्टेशन उम्मीद क्यों की जाती है टू ब्रिंग आवर स्पाइसेस मिरे एंड इंसेंस कि हम अपना जो ट्रिब्यूट है अपने जो गिफ्ट्स हैं वो उनके लिए लेके आएँ और ट्रिब्यूट एंड होमेज ऑफ एडमिरेशन कि हम उनके बच्चों की बड़ाई करें I do not see, I do not understand. So here Lamb says, when these ladies come with their children, they show an excessive pride. And Lamb is not able to understand why they feel proud in having children when these children may take wrong courses, they can follow wrong path. They are not rare thing. And when they are showing this kind of merit in presence of their husband, then there is no problem. But Lamb is not able to understand that why these bachelor people are expected to admire their kids. Like as the arrows in the hands of the giant, even so are young children. So says the excellent office in our prayer book appointed for the churching of women. कि जो prayer book है उसमें लिखा हुआ है like as the arrows in the hand of the giant कि जैसे किसी giant के हाथ में arrows होते हैं तीर होते हैं बिल्कुल वैसे ही क्या है young बच्चे हैं. Happy is the man that hath his quiver full of them. So say I. And Lamb says, कि ये quotation, like as the arrows in the hand of the giant, even so are the young children, is written in prayer book. And Lamb replies this statement that happy is the man, कि वो आदमी खुश है, that hath his quiver full of them, कि जिसकी quiver, जिसकी तरकश इन बाणों से भरी हुई है. He wants to say that happy is the man who is having lot of children. But then don't let him discharge his quiver upon us that are weaponless. Lekin use apne baan hamare upar nahi chhodne chahiye who are weaponless, who are not having any children, jinke koi bacche nahi hai. Let them be arrows, but not to gall and stick us. Unhe apne arrows apne paas rakhne chahiye, hame gall and stick karne ke liye, hame attack karne ke liye, ghayal karne ke liye use nahi karne chahiye. I have generally observed that these arrows are double-headed. They have two forks to be sure to hit with one or the others. Here, Lamb has used a very beautiful language. In a metaphorical language, he says, कि मैंने generally observe किया है कि ये जो arrows होते हैं, ये double-headed होते हैं. They have two forks, यानी दोनों side से ये तीखे होते हैं. To be sure to hit with one or the other. चाहे किसी भी साइड से लगे ये आपको हिट ज़रूर करेंगे. As for instance, when you come into a house which is full of children. अब इसको illustrate किया है example के साथ explain किया है लैम ने कि when you come into a house कि जब आप एक bachelor जो है वो ऐसे घर में आता है जो कि बच्चों से भरा हुआ है. If you happen to take no notice of them, you are talking of something else. Perhaps and turn a deaf ear to their innocent curses. और आप उस घर में आए हो आपने उन बच्चों को नोटिस नहीं किया है शायद आप किसी और चीज़ पे बात कर रहे हो और उनकी बात की तरफ आपने ध्यान नहीं दिया है. Then what will happen? You are set down as untractable morose, a hater of children. तो आपको एक
मेलंकॉलिक पर्सन कह दिया जाएगा, एक स्टोनी हार्टेड पर्सन कहकर बुलाया जाएगा जो कि बच्चों से नफरत करता है. यू विल बी कॉल्ड एज ए हेटर ऑफ चिल्ड्रन. एंड ऑन द अदर हैंड, इफ़ यू फाइंड देम मोर देन यूजुअली एंगेज, और अगर आप उनके साथ बिजी हो जाते हो, इफ़ यू आर टेकन विद देयर प्रेटी मैनर्स, आप उनके प्रेटी मैनर से प्रभावित हो जाते हो, एंड सेट अबाउट इन अर्नेस्ट टू रोम्प एंड प्ले विद देम, और अगर उनके साथ आप खेलना शुरू कर देते हो, देन वट विल हैपन, सम प्रिटेक्स्ट और अदर इज श्योर टू बी फाउंड फॉर सेंडिंग देम आउट ऑफ द रूम. तो कोई ना कोई बहाना ढूंढ कर उन बच्चों को कमरे से बाहर भेज दिया जाएगा. दे आर टू नॉइजी और बॉयस्टरस और मिस्टर बैचलर डज नॉट लाइक चिल्ड्रन. क्या कहा जाएगा, कि बच्चे बहुत शैतान हैं, या फिर ये ही कह दिया जाएगा कि मिस्टर जो आए हैं उनको बच्चे पसंद नहीं हैं. विद वन और अदर ऑफ दीज वॉक्स द एरो इज श्योर टू हिट यू, चाहे किसी भी तरह से लगे ये एरो आपको हिट ज़रूर करेगा. मीन्स इफ़ यू विल लाइक चिल्ड्रन देन इट विल बी अगेंस्ट यू, एंड इफ़ यू ignore them, that will also be against you. Lamb further says, I could forgive their jealousy and dispense with toying with their brats. कि अगर वो jealousy करती हैं, ईर्ष्या करती हैं, तो मैं उसको माफ़ कर दूंगा और उनके बच्चों के साथ खेलना छोड़ दूंगा. If it gives them any pain, अगर उन इस बात से उन्हें कोई pain होता है. But I think it unreasonable to be called upon to love them, where I see no occasion. To love a whole family, perhaps 8, 9, or 10 indiscriminately. To love all the pretty dears, because children are so engaging. लेकिन ये बात मुझे बहुत अनरीजनेबल लगती है कि मुझसे ये एक्सपेक्ट किया जाए कि मैं उन सभी को लव करूँ, उन्हें पसंद करूँ, और पूरे परिवार को जिसमें 8, 9, या 10 सभी बच्चे हैं उनको इनडिस्क्रिमिनेटली बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के लव करूं. टू लव ऑल द प्रेटी डियर्स, और कारण क्या, कि चिल्ड्रन आर सो एंगेजिंग. तो ये बात मुझे समझ नहीं आती. सो लैम इज रेडी टू फॉरगिव इफ दीज वुमेन आर जेलस ऑफ हिम व्हेन ही प्लेज विद देयर चिल्ड्रन, but he is not ready to love them all. He further gives a beautiful example. I know there is a proverb, love me, love my dog. मुझे एक कहावत पता है कि अगर मुझे लव करते हो तो मेरे डॉग को भी लव करो. That is not always so very practicable, particularly if the dog be set upon you or snap at you in support. लेकिन ये जो कहावत है ये हमेशा व्यवहारिक नहीं है, विशेष रूप से जब उस डॉग को आपके ऊपर छोड़ दिया जाता है और स्पोर्टिंग के टाइम खेलते समय वो अगर आपको काट लेता है. बट ए डॉग और ए लेसे थिंग एनी इन एनिमेट सब्सटेंस एज ए कीपसेक और ए वॉच और ए रिंग ए ट्री और द प्लेस वेयर वी लास्ट पार्टेड व्हेन माय फ्रेंड वेंट अवे अपॉन ए लॉन्ग एब्सेंस आई कैन मेक शिफ्ट टू लव. लेकिन कोई डॉग या उससे लेसर थिंग जैसे कि कोई इनएनिमेट निर्जीव वस्तु या कोई भेंट, कोई गिफ्ट जैसे कोई घड़ी, रिंग, ट्री या वो जगह जहाँ मैं अपने दोस्त से आखिरी बार मिला था, आई कैन मेक शिफ्ट टू लव, तो उस चीज़ को मैं प्यार कर सकता हूँ. क्यों? बिकॉज आई लव माई फ्रेंड, क्योंकि मैं उसे प्यार करता हूँ. एंड एनी थिंग दैट रिमाइंड्स मी ऑफ हिम, और कोई भी चीज़ जो मुझे मेरे फ्रेंड की याद दिलाती है उसे मैं लव करता हूँ. Provided it be in its nature indifferent, जिसका nature change नहीं होता, and apt to receive whatever hue fancy can give it, और जो imagination मैं इसे देना चाहूँ वो मैं उस चीज़ को दे सकता हूँ क्योंकि वो निर्जीव वस्तु है. But children have a real character, लेकिन बच्चों का एक वास्तविक character होता है, and an essential being of themselves, वो अपने आप में जीवित प्राणी होते हैं. दे आर एमिएबल और अनएमिएबल पर से, कि वो लवेबल भी हो सकते हैं, फ्रेंडली भी हो सकते हैं और अनफ्रेंडली भी हो सकते हैं. आई मस्ट लव और हेट देम एज आई सी फॉर
आइदर इन देयर क्वालिटीज़, कि उनके अंदर जो क्वालिटीज़ होगी उसके अकॉर्डिंग मैं उन्हें लव या हेट करूँगा. बट एक थिंग विच विल रिमाइंड मी ऑफ माई फ्रेंड दैट कैन बी लव्ड. तो यहाँ लैम ने बताया है कि अगर कोई ऐसी वस्तु जो मेरे फ्रेंड से एसोसिएटेड है और जो अपने आप में कोई अलग कैरेक्टर नहीं रखती, मैं अपनी इमेजिनेशन के साथ उसको डील कर सकता हूँ, तो उस चीज़ से मैं प्यार कर सकता हूँ. लेकिन बच्चों की अपनी पर्सनैलिटी होती है, दे हैव देयर ओन नेचर, और उनको लव या हेट उनके नेचर के अकॉर्डिंग, उनकी क्वालिटीज़ के अकॉर्डिंग किया जाएगा. ए चाइल्ड्स नेचर इज़ टू सीरियस ए थिंग टू एडमिट ऑफ इट्स बींग रिगार्डेड एज अ मियर अपेंडेज टू अनदर बींग. कि बच्चे का नेचर, प्रकृति जो है वो एक सीरियस चीज़ है, कि हम किसी दूसरे व्यक्ति के साथ उसको जोड़कर रिगार्ड नहीं कर सकते. एंड टू बी लव्ड और हेटेड अकॉर्डिंगली, और वो अपने नेचर के हिसाब से उसे लव या हेट किया जाएगा. दे स्टैंड विद मी अपॉन देयर ओन स्ट्रोक. उनकी खुद की पर्सनैलिटी होती है एज मच एज मैन एंड वुमेन डू, जैसे कि मैन और वुमेन की है. ओ बट यू विल से श्योर इट इज़ एन अट्रैक्टिव एज. There is something in tender years of infancy that of itself charm us. लेकिन आप कहेंगे कि बचपन जो है वो एक आकर्षक एज है, और उन tender years जो है इन्फेंसी के, बचपन के, उनमें कुछ ना कुछ ऐसा होता है that itself charm us, जो हमें attract करता है. That is the very reason why I'm more nice about them. इसी वजह से मैं उनके प्रति nice हूँ. I know that a sweet child is the sweetest thing in nature, not even excepting the delicate creature which bear them. Delicate creature which bear them means women who are having these children. But the prettier the kind of a thing is, the more desirable it is that it should be pretty of its kind. One daisy differs not much from another in glory. But a violet should look and smell the daintiest. I was always rather squeamish in my women and children. और मैं हमेशा इरिटेट रहा हूँ इन वुमेन और चिल्ड्रन को लेके. But this is not the worst. One must be admitted into their familiarity at least. कि एक व्यक्ति जो है, one here refers to a woman's हस्बैंड्स फ्रेंड, कि औरत जो है उसके पति का जो फ्रेंड है, ही मस्ट बी एडमिटेड इन टू देयर फैमिलियरिटी एटलीस्ट, कि उन्हें कम से कम उस औरत के साथ फैमिलियर हो जाना चाहिए बिफोर दे कैन कंप्लेन ऑफ इन अटेंशन. कि वो औरत शिकायत करे इन अटेंशन की, कि उसे अटेंशन नहीं दी जाती, उससे पहले पहले उसे उसके साथ फैमिलियर हो जाना चाहिए. इट इम्प्लाइज विजिट्स, इसके लिए विजिट्स चाहिए, and some kind of intercourse, और कुछ intercourse यानी discussion चाहिए. But if the husband be a man with whom you have lived on a friendly footing before marriage, लेकिन यदि उस औरत का husband वो आदमी है जिसे आप उनकी शादी से पहले जानते थे, if you did not come in on the wife side, और अगर आप wife के side से नहीं आते, यानी उसके relation में नहीं हो, If you did not sneak into the house in her train, और आप उसके थ्रू उस घर में नहीं घुसे हो, यानी वाइफ से आपकी रिलेशन या जानकारी पहले नहीं हुई है, उसकी शादी से पहले से आप अगर उसके हस्बैंड को जानते हो, but were an old friend in fast habits of intimacy before their courtship was so much as thought on, then look about you. तो आप अपने बारे में सोच लो, your tenure is precarious, तो आपकी स्थिति खतरे में है. Before a 12 months shall roll over your head, you shall find your old friend gradually grow cool and alter towards you. कि 12 महीने बीतेंगे उससे पहले पहले आप पाओगे कि आपका पुराना दोस्त धीरे धीरे आपके प्रति कूल हो रहा है और उसका बिहेवियर आपके प्रति चेंज हो रहा है. And at last, seek opportunities of breaking with you. और अंत में वो अवसर ढूंढने लग जाएगा कि कैसे आपके साथ दोस्ती को तोड़े.